मौसम चेंज होने की वजह तो बहुत से लोग बीमार हो जाते हैं, बच्चे बीमार हो जाते हैं, नज़ला हो जाता, जुकाम हो जाता, छिक्का हो जांदियां वा, छिक्का वगैरह आन लग जांदियां और बहुत ही बुरा हाल हुंदा वा। देखने वाले भी बहुत ही बुरा फील करते हैं कि की खाऊं खाऊं लई हुई आ। तो मज़ेदार एक टिप्स वा तुहानू शेयर करूँगी और सीने की जलन, सीने की बलगम वगैरह जी हुंदी आ वो भी दूर हो जाएगी। कावा बहुत ही मज़ेदार कावा भी होएगा और बच्चों नूं भी तुसीं पिलाउणा वा। कावा बनाने का मैं तुहानू तरीका दस दिंदी हां। बिल्कुल कावा तुसीं उसी तरीके नाल बनाना वा, बहुत ही मज़ेदार बनेगा, ना ही कड़वा होएगा और बच्चे भी पीणगे शौक नाल, ठीक है ना। कावे दा पानी रखना वा, 2 गिलास कावे दा पानी रखना वा तुसीं और उहदे विच तुसीं पाने वा 2 टुकड़े दालचीनी दे, ठीक है ना। दालचीनी दे बहुत ही फायदे आ। 2 टुकड़े दालचीनी पानी आ और 1 इलायची पानी आ, ठीक है। उस तो बाद सब्ज़ इलायची लेनी है तुसीं, 2 सब्ज़ इलायचियाँ पानिया वा, इहदी तुहानू खुशबू बहुत सोहनी आएगी। अच्छी तरह कावे नूं पकाउणा वा और उबाले आने तो बाद जो तुहानू लगे कावा अच्छी तरह पानी पक चुकिया वा कावे दा, फिर तुसीं उहदे विच पा लेनी आ ग्रीन टी। ग्रीन टी तुसीं किन्नी पानी आ, 1 चम्मच ग्रीन टी पाना वा और उहदे विच थोड़ा जिहा टुकड़ा पाना वा अदरक दा। अगर तुहाडे गले ते खारिश है या तुहाडे गला बैठा होया वा तो तुसीं अदरक दा इस्तेमाल करना वा। इहदे नाल गले दी खारिश भी खत्म हो जाएगी और तुहाडा गला भी बहुत अच्छी तरह सही हो जाएगा। इन्नी ज़्यादा तुसीं पकाउणा नहीं है, सिर्फ 2-3 मिनट तुसीं इहनूं पका के उतार लेना वा और कावा बहुत ही मज़ेदार पक जाएगा। कावा रेडी हो जाएगा तो फिर तुसीं 1 कप ते आधा लेमन निचोड़ लेना वा और 1 चम्मच तुसीं शहद पा लेनी आ। अच्छी तरह मिक्स करने तो बाद तुसीं उन्हें पी लेना वा और बच्चों ने भी पिलाना वा। बहुत ही मज़ेदार इहदा टेस्ट भी होगा, तुहाडा गला भी सही हो जाएगा और नज़ला जुकाम तो तुहानू महफूज रखेगा। उम्मीद है तुहानू पसंद आएगा। मेरे चैनल नू सबसक्राइब कर दो और अपना बहुत सारा ख्याल रखियो।